इन दिनों लगभग हर किसी को जुकाम, गले में खराश और शरीर दर्द की शिकायत है। लेकिन चिंता मत कीजिए, राहत आपके किचन में ही छिपी है। एक पैन में डालिए 1 कप पानी, थोड़ा अदरक कटा हुआ, 2-3 तुलसी के पत्ते, 1-2 चम्मच काली मिर्च और थोड़ा सा दालचीनी। इसे 5 मिनट उबालिए, फिर छानकर गर्मा गर्म पिए। ये घरेलू काढ़ा आपकी इम्यूनिटी बढ़ाएगा, गले की खराश दूर करेगा और शरीर को आराम देगा। दिन में 2 बार पिए और रहिए फिट और एनर्जेटिक। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।